हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। तो आज करने जा रहे हैं पाइल रीडिंग। आपको पाइल एक कोई भी चूज़ करना है। पाइल नंबर 1 है जो ब्लू वाला है एंड द पाइल नंबर 2। ओके, पाइल नंबर 1 या पाइल नंबर 2 में से आपको कोई भी पाइल चूज़ करना है। गो विथ योर इंट्यूशंस। आपको सबसे पहले जो भी कार्ड ऐसे लगता है कि मुझे ये चूज़ करना चाहिए, जिसके साथ आपको कनेक्शन फील होता है, तो वो कार्ड आपको सिलेक्ट करना होगा। अगर आपको ऐसे पहले लगा कि ये है, फिर बाद में मुझे ऐसे मन कर रहा है कि नहीं नहीं ये कर लेता हूँ, तो सबसे पहले जो मन में कार्ड आया तो उसी को सिलेक्ट कर लो। या फिर आपका मन सबसे ज़्यादा किस कार्ड की तरफ खिंचाव फील कर रहा है, तो वो ही आपके इंट्यूशंस कह रहे हैं कि वहाँ पे ही आपको जाना है। ओके, हाँ, तो आई होप कि ये जो मेरे बीच के जो प्रवचन के बीच में आपने कार्ड चूज़ कर लिए होंगे। कार्ड नंबर 1, सॉरी पाइल नंबर 1 एंड द पाइल नंबर 2। तो आई होप कि आपने पाइल चूज़ कर लिया। तो मैं रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। देखते हैं कि आपके लिए मैसेजेस क्या है। तो पाइल नंबर 1 वालों के लिए क्या मैसेजेस निकल के आते हैं और पाइल नंबर 2 वालों के लिए। तो पाइल नंबर 2 का जो है वो मैं दे दूँगी बाद में कि कहाँ से आपको देखना है, कौन से मिनट से आपको देखना स्टार्ट कर दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी। चलो, पाइल नंबर 2 वालों से थैंक यू टू द यूनिवर्स को थैंक यू बोलो और देखते हैं कि पाइल नंबर 2 वालों के लिए क्या रीडिंग है। पाइल नंबर 2 वालों के लिए क्या मैसेजेस निकल के आ रहे हैं, उनके लिए क्या है। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है, 8 ऑफ पेंटिकल्स। पाइल नंबर 1, मुझे क्या लग रहा है पता है कि आप है ना कभी कभी बहुत सोचते हो, लेकिन एक्शन लेने में आप स्लो हो जाते हो, एक्शन नहीं ले पाते। ओके, आप सिर्फ सोचते रहते हो और कई बार है ना कि आप में जो स्किल्स है, आप जो करना चाहते हो ना, वहाँ तक होते हुए भी आप अचीव नहीं कर पाते, क्योंकि कहीं ना कहीं या तो आप बहुत ही ज़्यादा फोकस्ड हो जाते हो टूवर्ड्स योर करियर, टूवर्ड्स योर गोल, और कहीं ना कहीं फिर आप खुद से ही दूर हट जाते हो और फिर उसके कारण आपको हेल्थ इश्यूज़ होते हैं और इसके कारण भी आप आपके गोल से दूर हट जाते हो, क्योंकि हेल्थ जान है तो जहान है बोलते हैं ना। तो आप सही हो, आपकी मेंटल हेल्थ सही है, आपकी फ़िज़िकल हेल्थ सही है, तो नेचुरली आप जो भी चाहते हो वो इजीली अचीव कर पाओगे। लेकिन आपकी अगर वहाँ पे कुछ ना कुछ गोलमाल है ना, तो फिर आप नहीं अचीव कर सकते। तो यहाँ पे पाइल नंबर 1 वालों के लिए मैसेज ये है कि आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में होते हुए भी वो चीज़ें अचीव नहीं कर पाते, क्योंकि एक रीज़न तो ये है यहाँ पे कि आप खुद की तरफ ध्यान नहीं देते। ओके, और दूसरी बात यह है कि आपको बहुत ज़्यादा अपने स्किल्स के ऊपर एक ब्रश अप करना पड़ेगा। आपको ज्ञान है, ओके, लेकिन बोलते हैं ना कि मास्टर ऑफ नन, क्या बोलते हैं, कुछ तो एक वर्ड है कि लाइक समथिंग इज़ लाइक कि आपके पास नॉलेज बहुत है, लेकिन उसमें मास्टरी नहीं है आपकी। वो एक रीज़न है। द सेकेंड रीज़न व्हाट आई एम गेटिंग इज़ लाइक कि आप है ना आपके फैमिली के प्रति बहुत ज़्यादा एक लगाव, बहुत ज़्यादा खिंचाव फील करते हैं। तो बहुत बार आप फैमिली को एक अच्छी लाइफस्टाइल देने के चक्कर में कहीं ना कहीं आप आपके खुद के गोल से दूर भागते हो, दूर हट जाते हो। तो ये भी तो गलत है। ओके, तो आप बहुत अच्छे हो, बहुत नर्चरिंग हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपसे कुछ चीज़ें छूट रही है जस्ट बिकॉज डिसीजन मेकिंग आपका कहीं ना कहीं लो है। डिसीजन मेकिंग नहीं कर पा रहे हो आप सही से, तो इस कारण आप बहुत बार अपने गोल से आप जो भी करना चाहते हो उससे दूर हट जाते हो। पाइल नंबर 1, द टावर का कार्ड है यहाँ पे, द टेम्परेंस। वाओ, और 3 कार्ड कंटिन्यूसली मेजर अरकाना से आ गया। द लवर्स कार्ड है, द टेम्परेंस कार्ड है एंड द टावर का कार्ड है। मुझे ऐसे लग रहा है कि अभी अभी आपका कोई रिश्ता या फिर कोई भरम है वो टूटा है। ओके, आप अपने आप को सुलझाने में लगे हुए हो, अपने आप को पाने में लगे हुए हो, और आपने काफ़ी हद तक वो कर भी लिया है। ओके, मुझे ऐसे लग रहा है ये जो आप किसी के साथ अभी हो ना, वो एक बहुत अच्छा बॉन्ड है। आप अगर किसी के साथ कनेक्शन फील कर रहे हो तो एक बहुत अच्छा बॉन्ड हो सकता है ये। और हालांकि आप किसी ना किसी एक गलत रिश्ते से अभी निकले हो या फिर निकलने वाले हो।
मुझे कुछ लोगों के लिए, देखो ये जनरल गाइडेंस है, तो कुछ लोगों के लिए सिनारियो ये हो सकता है, कुछ लोगों के लिए सिनारियो अलग हो सकता है। मुझे जैसे जैसे इंट्यूटिवली मैसेजेस मिल रहे हैं तो मैं वैसे वैसे मैसेजेस लेती जा रही हूँ। ओके, तो यहाँ पे मुझे और एक मैसेज जो मिला है, एक मिनट। ओके, यहाँ पे मुझे और एक मैसेज जो मिल रहा है, कुछ लोग हैं ना यहाँ पे टू टाइमिंग कर रहे थे। ओके, इनको अपने लाइफ में ये दो रिलेशनशिप में थे। ओके, दो नाव पे पैर था इनका। एक साइड में इनकी फैमिली थी और एक साइड में इनका प्यार हो सकता है या फिर इनका अफेक्शन हो सकता है किसी के प्रति, और टू टाइमिंग कर रहे थे ये। ओके, या फिर दो रिश्ते में भी हो सकता है, नॉट अबाउट द फैमिली, फैमिली नहीं है, फैमिली तो है ही एक साइड में, लेकिन यहाँ पे वो दो रिश्ते में भी हो सकते हैं। और इसमें से ये फोकस ही नहीं कर पा रहे थे कि मुझे प्यार किससे है या फिर मुझे किसके साथ रहना है। ओके, कहीं ना कहीं इनको किसी के तरफ एक लगाव फील हो रहा है, आपको किसी ना किसी की तरफ लगाव फील हो रहा है। आपको ऐसे लग रहा है ये बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ये आज का बॉन्ड नहीं है, जन्मों जन्मों से चलता हुआ बॉन्ड है। मुझे नहीं पता कि मैं उसकी तरफ क्यों इतना अट्रैक्ट हो रहा हूँ या फिर हो रही हूँ। और आपको ऐसे लग रहा है कि कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी है कि जो बहुत ईगो में आ चुके थे कि मैं कितना बाखूबी, कोई मुझसे कितना बहुत ज़्यादा प्यार करता है। ओके, दो रिलेशनशिप को अच्छे से निभा रहा हूँ और सब लोग मतलब मुझे पूछ रहे हैं, सब लोग मुझे बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रहा है, बहुत ज़्यादा आपकी केयर करी जा रही है। और इसी बीच में आपका ये जो सारा भरम था ना वो सारा टूट गया। ओके, इसी बीच में आपका ये सारा भरम टूट गया। और अभी अभी आपको अपने क्या करना है, अभी आपको अपने आप को बैलेंस करना है। कभी कभी क्या होता है ना कि एक निगेटिव साइड है ना, हम में ही एक राम भी है और एक रावण भी है, हम ही राक्षस है, हम ही भगवान भी है। ओके, तो अहम ब्रह्मास्मि जो बोलता है, तो कभी कभी क्या होता है कि हमारी ये जो निगेटिव साइड है ना वो ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा हम गलत करने लगते हैं, बहुत ज़्यादा हम गलत सोचने लगते हैं, खुद के साथ न्याय नहीं कर पाते। और जब हम खुद के साथ न्याय नहीं कर पाते तो नेचुरली हम दूसरों के साथ न्याय कैसे करेंगे? नहीं कर सकते, नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि हम ही गलत रास्ते पे जा रहे हैं, तो हम किसी के साथ सही भी तो नहीं कर सकते। तो यहाँ पे चीज़ें ऐसी है कि आप किसी गलत सोच का शिकार बन गए हो, मुझे ऐसे लग रहा है किसी गलत सोच के शिकार थे। और अभी चीज़ें ऐसे हो गई कि देखो यहाँ से अगर आप देख पा रहे हो कि हियर इट इज़ अ ब्लैक, हियर इट इज़ अ वाइट विंग, एंड अगेन ये जो वाइट विंग्स सॉरी वाइट बटरफ्लाइज यहाँ पे टूवर्ड्स यहाँ पे जाते जाते ब्लैक हो रहे हैं। तो कैन यू नोटिस कि आपकी अच्छाई है वो कहीं ना कहीं बुराई पे मात भी कर रही थी, कि बुराई की तरफ ये हो रहा था कि आपको लग रहा था कि मैं गलत जा रहा हूँ, लेकिन आप है ना वो संभाल नहीं पाए बैलेंस, कहीं ना कहीं वो बैलेंस संभाल नहीं पाए। कहीं ना कहीं चीज़ें, आपका जो प्राइड था या फिर आपकी जो सोच थी वो बीच में आ गई और आपका कोई रिश्ता टूटा जो बहुत अच्छा था आपके लिए। मतलब ऐसा था कि लाइक आप जिसके ऊपर नाज कर सकते हो कि ये रिश्ता मेरे लाइफ में होना, ये दोस्ती मेरे लाइफ में होना, ये प्यार इस इंसान का मेरे लाइफ में होना, ये बहुत ही ऐसी बात है कि मैं अपने नसीब के ऊपर बहुत गौर करती हूँ या फिर करता हूँ। तो ऐसा कोई रिश्ता आपके हाथ से छूटा है, तो अगर आप किसी अभी भी प्राइड में हो या फिर कोई ऐसे इसमें हो कि नहीं मैं सही हूँ, तो वहाँ पे आपको थोड़ा एक बार सोचने की ज़रूरत है कि क्या सच में आपने कोई डिसीजन सही लिए थे। क्योंकि यहाँ पे पेजेस के कार्ड बार बार निकल के आ रहे हैं, पेज ऑफ पेंटिकल्स है, पेज ऑफ यहाँ पे स्वॉर्ड्स का कार्ड था। तो आप क्या करते हो ना कि जब आपके हाथ में होता है ना कोई भी रिश्ता हो गया या फिर कोई भी चीज़ हो गई, तब आप उससे संभाल नहीं पाते, तब आप उसको उस चीज़ को कुछ अलग ही डायमेंशन से देखते हो। और जब आपके हाथ से छूट जाता है तब आपको समझ में आता है कि यार मैं गलत ही राह पे चला गया। द मैजिशियन, ओके, द मैजिशियन जो है ना उसको पता है कि मुझे क्या करना है, उसमें उसके पास वो सारी मैनिफेस्टेशन की कैपेबिलिटीज़ है, मैं कर सकता हूँ। तो सही लोगों को अट्रैक्ट करना है या निगेटिव लोगों को अट्रैक्ट करना है वो आपके हाथ में। ओके,
कई बार हम ऐसे कुछ रिश्तों में होते हैं कि जो हमें सर्व ही नहीं करते। हमारे सबके वाइब्रेशंस होते हैं, किसी के वाइब्रेशंस बहुत हाई होते हैं, किसी के वाइब्रेशंस बहुत लो होते हैं, बहुत निगेटिव होते हैं। हमें हमेशा हमारे वाइब्रेशंस के साथ ही मिलने वाले लोग मिलते हैं, और कभी कभी ये हो जाता है कि हम उनके साथ मैच कर लेते हो, लेकिन एक पॉइंट के बाद हमें ऐसे लगता है, जो हाई वाइब्रेशंस में होते हैं, एक पॉइंट के बाद उनको ऐसे लगता है कि यार नहीं, ये लोग मुझे सर्व नहीं कर रहे, या फिर ये लोग नहीं, मतलब मेरे साथ नहीं जा रहे। तब आपको ये नहीं सोचना है कि इन रिश्तों को छोड़ने से क्या होगा। आपको आपके वाइब्रेशंस वहीं पे रखना है, आपको लो में नहीं लेके आने। जो लो एस्टीम में लोग रहते हैं कि नहीं, मुझे अपने साथ न्याय ही नहीं करना, या फिर मैं अपने लिए कोई भी स्टैंड ही नहीं लेना चाहता, या फिर ऐसे जो लो एस्टीम में लोग रहते हैं ना, तो उनके साथ आपको डील करने से पहले सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके जो वाइब्रेशंस आए हुए हैं ना, वो ऐसे ही नहीं हुए। आपने उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की है, आपने उसके लिए बहुत मरा है, आपने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाया, तभी जाके आप उस मुकाम तक पहुँचे हैं। अब मैजिशियन बनने की ताकत आप में है, क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा मेडिटेशंस किया, आपने बहुत ज़्यादा एक नॉलेज गेन किया है। और ऐसे होने के बाद अगर कुछ ऐसे गलत लोगों के कारण आपके वाइब्रेशंस अगर लो हो जाते हैं, तो वो गलत है। ओके, तो बोलते हैं ना कि कुछ चीज़ पाने के लिए कहीं से निकलना भी ज़रूरी होता है, तो निकल लो। जब भी आपको ऐसे लगता है कि ये लोग मुझे सर्व नहीं करते हैं, या फिर ये लोग मुझे भी अपने वाइब्रेशंस में लेके जा रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि यार मेरे लाइफ में कभी सही हो ही नहीं सकता, मेरे लाइफ में इतने सारे ढेरों सारे प्रॉब्लम्स है, मेरे लाइफ में बहुत कुछ ये हो रहा है, और वो खुद एफर्ट्स नहीं लगाना चाहते। वो ये सोचते कि मेरा नसीब मुझे ऑपरेट कर रहा है, या फिर मेरा नसीब है जो ये सब करा रहा है मुझसे। तो जहाँ पे आपको ऐसे लगे कि ये लोग मेरे टाइप के नहीं है, तो वहाँ से निकल लो। ऑल तो आपको बुरा लगेगा, लेकिन एस्केप का मार्ग हमेशा वहाँ पे अवेलेबल होता है। तो आपको डिसाइड करना है कि मुझे कहाँ पे रहना है और कहाँ पे नहीं। तो ये थी रीडिंग पाइल नंबर 1 वालों के लिए। अभी देखते हैं पाइल नंबर 2 वालों के लिए क्या रीडिंग निकल के आती है। पाइल नंबर 2 वालों के लिए क्या रीडिंग निकल के आती है। पाइल नंबर 2 वालों से थैंक यू टू द यूनिवर्स, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। पाइल नंबर 2 वालों के लिए क्या गाइडेंस है। 7 ऑफ कप्स, द 8 ऑफ वॉन्ड्स। देखो मुझे जो इंट्यूटिवली मैसेज सबसे पहले यहाँ पे मिल रहा है कि आप है ना ऐसे चाहते हो कि मेरे लाइफ में यू करके ब्लेसिंग्स आए। तो देखो यू करके ब्लेसिंग्स कभी नहीं आती। आपको पहले खुद का जो एक गोल है वो सेट करना पड़ता है कि ये मेरे लाइफ का गोल है, मुझे ये अचीव करना है, मुझे ये चाहिए, और तब जाके वो चीज़ें होती है। अगर आपका वो गोल सेट नहीं हो रहा है तो थोड़ा सा वेट करो। अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होगी, यस आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स आएगी, लेकिन भगवान हमेशा आपको चेक करेगा कि आप आपकी कैपेबिलिटीज़ को कहाँ तक चेक कर पा रहे हो। आप आपकी कैपेबिलिटीज़ को आपके आप कितने वाइज हो, आप खुद के लिए कितना स्टैंड लेते हो, या फिर सैक्रिफाइस पे सैक्रिफाइस किए जा रहे हो, आप क्या क्या कर सकते हो खुद के लिए। तो वो भगवान आपको चेक करेगा, और तब जाके वो जो ब्लेसिंग्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हो ना, तब जाके वो आएगी। लेकिन आप अगर कंफ्यूज माइंडसेट में हो, और आपका अगर किसी चीज़ को देखने का नज़रिया ऐसे है कि नहीं मैं कुछ कर नहीं पाता, या फिर मुझे कुछ करना ही नहीं है, तो वो चीज़ें चेंज नहीं होगी। यू आर द क्रिएटर ऑफ योर लाइफ, आप आपकी लाइफ के क्रिएटर हो, और फिर भगवान आपके साथ है। भगवान आपके साथ है, लेकिन यू आर द क्रिएटर ऑफ योर लाइफ। ओके, इसलिए हमें इतनी कैपेबिलिटीज़ दी है, इतनी सारी भगवान ने। देखो यहाँ पे ये जो कार्ड है वो भी यही बोल रहा है कि आपको क्राउन चक्र आपका हील करना है, सैक्रल चक्र आपका हील करना है। तो दोनों भी चीज़ें कहाँ पे जा रही है। एक क्राउन चक्र है जो डिवाइन के मैसेजेस को आपको कनेक्ट करेगा कि डिवाइन आपसे क्या कहना चाह रहा है, वो आप तक पहुँचाएगा। और जो सैक्रल चक्र है वो क्या करेगा, वो आपके सक्सेस की ओर आपको लेके जाएगा, आपके अंदर के फायर को जगाएगा। ओके, तो आपके अंदर के फायर को जगाना मतलब क्या, आपको एक्शन लेना होगा, और बिना एक्शन के कोई भी चीज़ नहीं होगी। आप अगर ऐसे लटके रहोगे तो यू हैव टू नोटिस कि मेरे में क्या कैपेबिलिटीज़ है,
ओके, मैं क्या कर सकता हूँ। सिर्फ नॉलेज हासिल होने से कुछ नहीं होता, आपको खुद के लिए स्टैंड भी तो लेना है, आपको कुछ करना भी तो है। सिर्फ ऐसे लटके रहोगे, अटके रहोगे तो चीज़ें कैसी होगी कि नहीं मैं सुलझा नहीं पा रहा हूँ। तो भाई सुलझा नहीं पा रहे तो सुलझाने का रास्ता भी तो आप ही को ढूंढना है ना। कोई आपके लिए आके एफर्ट्स तो लगा के नहीं जाएगा। आप लोग बहुत ऐसे शॉर्ट टर्म डिसीजंस लेते हुए नज़र आते हो, बहुत लॉन्ग टर्म की चिंता नहीं करते कि इसके इम्पैक्ट मेरे लाइफ पे क्या हो सकते हैं। आपका मन करा आप रिलेशनशिप में चले गए, आपका मन करा आप निकल गए। इस तरह से चीज़ें नहीं चलती। आप अगर शॉर्ट टर्मली आपकी लाइफ को देखोगे तो आपकी लाइफ उसी तरह के रिजल्ट्स आपको देगी। आप जब देखोगे कोई चीज़ों को इस तरह से कि मैं अगर किसी चीज़ में एफ़र्ट्स लगा रही हूँ तो क्या मेरे एफ़र्ट्स, क्या ये चीज़ें मेरे लिए फ्रूटफुल रिजल्ट लाएगी, क्या ये लोग मेरे लिए फ्रूटफुल है, क्या ये मुझे मेरे गोल के प्रति लेके जा रहे हैं या फिर मुझे मेरे पैर खींचने का काम कर रहा है। ओके, तो आपको कभी भी आगे बढ़ते हुए आपको हमेशा ये सोचना है कि इसका इम्पैक्ट मेरे ऊपर क्या होगा, क्या है कि जो मुझे मेरे गोल्स तक पहुंचाएगा। आप बहुत ऐसे मन किया और निकल लिए, ऐसे करते हो कि बाद में का बाद में देख लूँगी, बाद में का बाद में देख लूँगा, ऐसे नहीं होती चीज़ें। ओके, आपकी न्यू बिगिनिंग होने के लिए सबसे पहले आपको एक एक्शन लेना होगा और तब जाके आपकी एक नई शुरुआत हो सकती है किसी भी चीज़ में। आपके पास बहुत अच्छे दोस्त है, लॉयल दोस्त है, लेकिन आप उनकी बात सुनते नहीं हो। ओके, वो आपको बहुत जेन्युइनली गाइड करना चाहते हैं, वो आपको वहाँ पे इस क्लिफ तक लिटरली वो आपका साथ देते हैं कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं चाहती हूँ कि तुम्हारा भला हो जाए, लेकिन तुम क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो। आपने ठान लिया है कि मुझे यहाँ से कूदना है तो आप कूद जाते हैं। तो एक हद के बाद है ना, वो जो दोस्त है वो भी पीछे मुड़ जाता है कि भाई इसको कितना भी बताओ ये सुन नहीं रहा है। तो सो नाउ इट्स योर लाइफ, ये आपकी जर्नी है, तो आपकी जर्नी की जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो आपकी है। ऐसे बहुत बार आपके साथ हुआ रहेगा, अगर हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हो कि हाँ ये ऐसे होता है मेरे साथ। अगर और हो रहा है तो आप उसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। 4 ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि अगेन ये बोल रहा है कि लाइफ में आपकी ब्लेसिंग्स आती तो है, आते आते आप उसको लिटरली बिना देखे लात मार देते हो। ओके, आपको देखना ही नहीं है, आपको ऐसे लग रहा है कि नहीं जो चीज़ें हुई है ना उसको रटने से कुछ नहीं हुआ होगा, कि पास्ट में जो चीज़ें हुई है, पास्ट के जो एक्सपीरियंसेस है उसको रटने से कुछ नहीं होगा। आपको क्या करना है कि व्हाट नेक्स्ट, अभी मैं कहाँ पे हूँ, मैं अभी यहाँ पे कहाँ पे स्टैंड कर रहा हूँ। आपका हार्ट चक्रा भी मुझे ब्लॉक लग रहा है। ओके, आप कई बार गलत राह पे ऐसी इजीली चले जाते हो। ओके, राहु का जैसे आपके ऊपर प्रभाव रहता है कि आपको ऐसे अर्ज होती है ये चीज़ करनी है, ये चीज़ करनी है, ये चीज़ करनी है, और आप हो लेते हो और बाद में आप पीछे मुड़ के देखते हो तो फिर आपको ऐसे लगता है कि अरे यार मैं बहुत बुरी तरह से फंस गया हूँ और अब मैं निकल नहीं पा रहा है। लेकिन आपकी किस्मत है ना बहुत अच्छी है, आपके साथ लिटरली डिवाइन है ना खुद आपके पास है, आपके साथ है। आपके साथ लिटरली भगवान आपके साथ है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है पता है कि क्राउन चक्रा ब्लॉक होने के कारण, या आप शायद वो भगवान के जो मैसेजेस है या फिर ये जो दोस्त के रूप में जो मैसेंजर बन के आप आते हैं आपके लिए, एक गाइड या फिर एंजल बन के आते हैं, आप उनकी बात सुन ही नहीं पाते। ओके, ऐसे हाथ बांधने से कभी भी लाइफ में ब्लेसिंग्स नहीं आते। ओपन योर हैंड्स टू रिसीव द ब्लेसिंग्स। ओके, ये जो हमारे हाथ है ना वो हमारा क्या बोलते हैं एनर्जी सेंटर होते हैं। ओके, ये एनर्जी सेंटर है हमारे। तो हमारे में जो हम इंडियंस है तो हम लोग हमेशा नमस्ते करते हैं, हेलो नहीं करते, क्योंकि ये एनर्जी सेंटर है, किसी की भी एनर्जी यहीं से ट्रांसफ़र हो सकती है। तो इसलिए रेकी जो भी है तो रेकी भी हाथ से दी जाती है, बिकॉज दिस इज़ आवर एनर्जी सेंटर। तो आप क्या कर रहे हो, जब ब्लेसिंग्स आते हैं तो हाथ ही बंधे हुए हैं, तो ब्लेसिंग्स रिसीव कैसे करोगे। आपने ठान लिया है कि नहीं मेरा लाइफ कंफ्यूजिंग ही है, मेरे लाइफ में नहीं कुछ हो ही नहीं सकता, ऐसे नहीं है। नसीब के ऊपर नहीं चलना चाहिए, नसीब को बदलने की जो विचार रखता है ना वो ही आगे बढ़ता है,
अगर हमारे बहुत बड़े बुज़ुर्ग होके गए जो अगर नसीब के आगे हार चुके होते तो शायद आज हम नहीं होते। ओके, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स को ही ले लो, अगर वो तभी कुछ आवाज़ ही नहीं उठाते, तो युद्ध का माहौल चल रहा है इसलिए मैंने ये एग्ज़ाम्पल ले लिया, अगर वो उस वक्त आवाज़ नहीं उठाते तो आज हमारा आज इतना अच्छा नहीं होता, हम आज कुछ और ही ज़िंदगी जी रहे होते। तो हमें ब्लेसिंग्स जब आ रही है, ब्लेसिंग्स तो आ रही है, लेकिन आप है ना अपना हाथ खोल ही नहीं रहे हो कि उस ब्लेसिंग्स तक पहुंचने के लिए, उस ब्लेसिंग को रिसीव करने के लिए यू आर नॉट रेडी टू टेक एनी एक्शन। ओके, आने वाले 15 दिनों में आपकी लाइफ में 15 दिनों में हो सकता है, या फिर आने वाले एक 2 से 3 महीने में आपकी लाइफ में बहुत बढ़िया चेंजेस आने वाले हैं। ओके, आप काफ़ी इंटेलिजेंट हो, आप काफ़ी पैशनेट हो, आपकी लाइफ में एक हाई अपॉर्चुनिटीज़ आने की भी पॉसिबिलिटीज़ मुझे दिख रही है, लेकिन आपको जो है उसको रिसीव करने के लिए अपने हाथ खोलने पड़ेंगे, जैसे मैंने बोला। ओके, पेज ऑफ वॉन्ड्स, जैसे मैंने बोला ना, ये 3-4 महीने में आप में बहुत चेंजेस आ सकते हैं। यहाँ पे पेजेस से आपकी एनर्जी किंग ऑफ वॉन्ड्स की, पेज ऑफ वॉन्ड्स से लेके किंग ऑफ वॉन्ड्स तक जाने वाले हो आप। मतलब जो बंदा था कि जो इमैच्योर था, जो डिसीजंस ऐसे ले रहा था कि यार मैंने सोचा ही नहीं, तो वो बंदा हो सकता है कि अपने अंदर के नॉलेज को, अपने अंदर की कैपेबिलिटीज़ को देख पाए। इस वीडियो को देखने के बाद ही शायद आप में ये चेंजेस आना स्टार्ट हो जाए कि हाँ ये मेरे पैटर्न्स है, तो क्या मुझे चेंज करने चाहिए। तो येस, आपको डेफिनेटली चेंज करने चाहिए आपके ये पैटर्न। किंग ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, 10 ऑफ कप्स एंड द किंग ऑफ कप्स। आपकी लाइफ में जो प्यार है, जो आपकी लाइफ में रंग खुशियों की बहारें भर सकता है, वैसा प्यार आपकी लाइफ में आ रही है। फैमिली लाइफ में खुशियाँ आ रही है। जैसे कि आप मैच्योर्ड हो रहे हो, तो आपका प्यार, आप खुद भी मैच्योर्ड डिसीजंस लेते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। ओके, तो आपके लाइफ में आप एक ऐसे मुकाम तक पहुंचते हुए मुझे दिख रहे हो कि जहाँ पे खुशियाँ ही खुशियाँ होगी। फैमिली लाइफ आपकी बहुत बढ़िया होते हुए दिख रही है। फोर ऑफ पेंटिकल्स है, तो देखो आप है ना एक ऐसे हो ना कि बहुत जैसे मैंने बोला कि आप आपके हाथ है ना खुले नहीं छोड़ते, यू आर नॉट रेडी टू रिसीव एनीथिंग। ओके, तो यहाँ पे आप दोनों कार्ड में देख सकते हो कि यहाँ पे दोनों में भी हाथ ऐसे बंधे हुए हैं। ओके, यहाँ पे ये है कि मैं अपना हार्ट चक्र खोलना नहीं चाहता, अपनी दिल की बात बोलना नहीं चाहता। ओके, यहाँ पे ऐसा है कि मैंने अगर कुछ किया तो मेरे हाथ से कुछ चीज़ें छूट जाएंगी। यहाँ पे किंग ऑफ कप्स है एंड द 4 ऑफ पेंटिकल्स है। जगह अपनी छोड़ना नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि अपने आप को बांध के रखा है कि नहीं, अगर मैंने अपने लिए स्टैंड लिया, अगर मैंने यहाँ पे ये कर दिया तो शायद मेरे हाथ से ये छूट जाएगा। देखो, जो आपका है ना वो आपको मिलेगा, और जो आपका नहीं है ना, जो आपसे दूर ही जाना चाहते, वो आपसे भागना ही चाहते, तो वो आपको वैसे भी छोड़ के जाएंगे। कहीं ना कहीं आपको भी ये फील होता है कि ये रिश्ते का या फिर हर एक चीज़ का भार मेरे ऊपर ही है, लेकिन आप उस भार को बाखूबी निभाते हो। आप ये समझते हो कि ये तो मेरा कर्तव्य है, लेकिन आपको नहीं लगता कि किसी चीज़ को बांध के रखने से या फिर ये मेरा है कहने से वो चीज़ आपकी हो जाएगी, या वो लोग आपके हो जाएंगे। या फिर आप अगर किसी को फ्रीडम देते हो, किसी को खुला छोड़ते हैं, किसी के लाइफ में ज़्यादा इंटरफेयर नहीं कर रहे हो, और फिर भी वो आपके पास, आपके साथ है, वो आपको हर एक चीज़ बता रहा है, अपनी लाइफ की हर एक सच झूठा सब बता रहा है, वो आपके साथ इतना ओपन हो जाता है, इतना वोकल हो जाता है कि तुम नहीं हो, तुम मेरा ही एक हिस्सा हो, कि मुझे नहीं पता, मुझे नहीं लगता कि तुम मुझे जज करोगी या फिर तुम मुझे जज करोगे, तुम मेरा ही एक पार्ट हो। और अगर मैं अपने आप को जज नहीं करूँगा, अगर उस टाइम पे मुझे वो सही लगा, तो येस, मैं तुम्हारे साथ शेयर कर सकता हूँ। अगर कोई ऐसा आपके इंसान लाइफ में है ना, तो आप बहुत ब्लेस्ड हो। लेकिन जिस रिश्ते को आपको ऐसे बांध के रखना पड़ता है, जकड़ के रखना पड़ता है, और आपको ऐसे लगता है कि नहीं,
यहाँ पे अगर मैं मुंह खोलूँगी या फिर यहाँ पे मैं अपना सच बताऊँगी या बताऊँगा तो उससे मेरे ये हाथों से रिश्ता छूट जाएगा, या फिर मैंने इस तरह से रिएक्ट नहीं किया तो मेरे हाथों से रिश्ता छूट जाएगा। तो पाइल नंबर 2, आपको सोचने की ज़रूरत है, क्या आप सच में सही रिश्ते में हो, क्या आप सच में सही जगह पे हो। 2 कार्ड्स हम गाइडेंस के लिए ले लेते हैं। ओके, 8 ऑफ कप्स और द 5 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ओके, तो अगेन 5 ऑफ पेंटिकल्स ये बॉटम ऑफ द डेक में था जो मैंने लिया नहीं था, और अगेन ये आ गया। देखो, किसी ऐसे व्यक्ति के पीछे भागने से कुछ नहीं होगा जो आपको हैंडीकैप बना देता है, जो या फिर ये देख नहीं पा रहा है कि आपको कितना एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं इस रिलेशनशिप के लिए, इस रिलेशनशिप को बचाने के लिए, या फिर उस रिश्ते में होने के कारण आपको ये फील होता है कि मैं अपाहिज हूँ, मैं कुछ नहीं कर पाता, इस रिश्ते में मेरी वैल्यू कुछ नहीं है। ओके, जहाँ पे आपके दिल की बात सामने वाले को बार बार बयां करनी पड़ रही है, और सामने वाला आपको जज करे जा रहा है, या फिर सामने वाला आपकी बात को समझ नहीं पा रहा है, तो उस रिश्ते से निकलना ही बेहतर है। ओके, तो यहाँ हर चीज़ में, हर जगह पे, कितना भी बड़ी से बड़ी मुसीबत क्यों ना है, एक दरवाज़ा, एक खिड़की कहीं ना कहीं होती है कि जहाँ से हम निकल ले, जहाँ से हम भाग ले। लेकिन क्या होता है ना कि हम अपने उस ज़िद के पीछे इतने दीवाने हो चुके होते हैं कि हमको ऐसे लगता है नहीं, मैं एस्केप कर ही नहीं सकता, ये तो मेरी है, ये तो मेरा है। ओके, मैं इसे छोड़ूंगा कैसे। लेकिन जो रिश्ते ने आपको अपाहिज बना के रख दिया है, और वो अभी आपके पास मुड़ के भी नहीं देखना चाह रहा है, या फिर वो आपके इस बुरे वक्त में आपका साथ भी नहीं देना चाह रहा है, या फिर जब भी आपके ऊपर बुरा वक्त आता है तब ये बंदा या फिर ये बंदी निकल लेती है, तो आपको क्या करना चाहिए। वो जो दोस्त मैंने जो बोला था कि जो आपके साथ लॉयल है, तो आपको उसकी बात सुननी चाहिए, और क्या ऐसे लोगों के पीछे जाना चाहिए कि जो आपकी तरफ मुड़ के भी नहीं देख रहे हो, आप उनको कुछ बताने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन वो है कि जो आपकी तरफ मुड़ के भी नहीं देख रहे हो। तो थिंक ओवर इट कि कौन सा रिश्ता आपके लिए इम्पोर्टेंट लगता है। वो एक ऐसा दोस्त जो हर वक्त, हर कदम पे आपके साथ है, वो जो इतनी ये जो पर्वत है वो चढ़ के आपके साथ पीछे पीछे आ गया है कि नहीं भाई तू गिर जाएगा, बच जा, संभल जा। या फिर वैसा एक रिश्ता कि जहाँ पे आपको बहुत ज़रूरत है, पता है, लेकिन वो आपका साथ निभाने के लिए तैयार नहीं है, या फिर ऐसे वक्त पे आपका साथ छोड़ देते हैं जब आपको उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे आपको सोचने की ज़रूरत है। आपको लग रहा है कि यहाँ पे सारी खुशियों का कप मेरे लिए भरा पड़ा है, सारी खुशियाँ मेरे लिए, लेकिन ये सब होके भी क्या आपको ऐसे लगता है कि आप वहाँ पे खुश हो। और अगर आपको ऐसे लग रहा है कि नहीं, खुश नहीं हो, तो ये भरे हुए सारे जो कप्स है ना, वो छोड़ के आपको निकलना है खुद को खोजने में, खुद की खुशियाँ खोजने में। आपको ये देखना है कि क्या है जो मुझे हील कर सकता है। आपको किसी ज़िद के कारण किसी रिश्ते में नहीं रहना है, आपको एक ऐसा बंदा ढूंढना है कि जो आपके साथ लॉयल रहे, जो आपका हीलर बने, जो आपको हील करे। और अगर ऐसा व्यक्ति आपके लाइफ में है तो प्लीज़ ओपन योर हैंड्स, देखो, ऐसे बंधे हुए मत रहो, देखो कि मेरे हाथ में क्या है, मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी लाइफ में कैसे लोग हैं। क्यों ऐसे रिश्ते का, क्यों ऐसे लोगों का बोझ उठा रहे हो कि जो आपको सर्व ही नहीं करते, जिस रिश्ते में होने के कारण आपको बहुत ज़्यादा बर्डन फील होता है, आप खुशियों से दूर भाग जाते हो। तो ये थी आज की रीडिंग। अगर आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। पाइल नंबर 1, पाइल नंबर 2 आप बता सकते हो कि आपके साथ रेजोनेट हो रही है या नहीं। थैंक यू टू ऑल ऑफ यू, लव यू ऑल एंड टेक केयर, बाय बाय।